अगर आप चांद की सतह पर सीधा एक गड्ढा खोदते हैं तो क्या दिखेगा? सबसे पहले आप लावा ट्यूब यानी उन सुरंगों से टकराएंगे जो चंद्रमा के निर्माण और ठंडा होने के दौरान केंद्र से क्रस्ट तक लावा के बहने से बनी थी। अगर आप चांद के पास वाले हिस्से में हैं, तो आपको क्रस्ट का अंत लगभग 70 किलोमीटर के बाद मिलेगा। लेकिन अगर आप चांद के दूर वाले हिस्से में है तो यहाँ क्रस्ट की गहराई 2 गुना होगी। जब आप और गहराई में जाएंगे तब आप चांद के मेटल से गुजरेंगे, जिसका आखिरी 10% हिस्सा थोड़ा पिघला हुआ है और धीरे धीरे फ्लो करता है। वहीं आप और गहराई तक जाएंगे तो आप एक तरल लोहे के ढांचे तक पहुँचेंगे जो बहुत ही छोटी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, जो पृथ्वी की मैग्नेटिक फील्ड से हजारों गुनी कमजोर है। और अगर आप और भी गहराई में जाएं तो आप चांद के सॉलिड लोहे से भरे अंदर के कोर तक पहुँचेंगे।